गांव में मोगली गांव के बच्चों के साथ खुशी से खेलता है। मोनू खोया हुआ और डरा हुआ लग रहा है। मोगली मोनू के पास जाता है। मोनू से सकता है, मैं अपने परिवार से बिछ गया हूं। मोगली कहता है, मैं तुम्हें तुम्हारा परिवार ढूंढने में मदद करूंगा। मोगली और मोनू जंगल में बहुत अंदर तक जाते हैं। परिवार की तलाश में वे ऊंचे पेड़ों और घनी झाड़ियों के भूल भुलैया से गुजरते हैं। वे खतरनाक नदियों को पार करते हैं और दुर्जय पहाड़ों पर चढ़ते हैं। हर मोड़ पर बाधाएं उनके संकल्प की परीक्षा लेती हैं। मोगली और मोनू पहाड़ की चोटी पर पहुंचते हैं। उनकी आंखें दूर नीचे स्थित गांव पर टिकी होती हैं। मोनू की आवाज में तड़प है जब वह गांव की ओर इशारा करते हुए कहता है, वह मेरा गांव है। मोगली और मोनू गांव पहुंचते हैं, जो उनकी लंबी यात्रा में आशा की किरण है। मोनू अपने परिवार को देखता है। भावनाओं की एक लहर उस पर छा जाती है। धन्यवाद मोगली, तुम मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो। मोनू कहता है। मोगली धीरे से मुस्कुराता है। दोस्त इसी काम आते हैं।